Hello everyone, welcome back to my another video जिसमें कि आज मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ ड्रग्स एक्टिंग ऑन कफ। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। ड्रग्स एक्टिंग ऑन कफ। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले हम लोग ये जानेंगे कि कफ होता क्या है और इसके टाइप्स क्या हैं। कफ के दो टाइप्स हैं, ड्राई कफ और प्रोडक्टिव कफ। ड्राई कफ एंड प्रोडक्टिव कफ। ड्राई कफ में कोई भी सिक्रीशंस या म्यूकस नहीं निकलता है, कोई भी ना तो सिक्रीशंस निकलेगा और ना ही म्यूकस आएगा। लेकिन वहीं पे अगर प्रोडक्टिव कफ की बात करें तो इसमें म्यूकस की सिक्रीशंस होते हैं। ड्राई कफ में कोई म्यूकस भी नहीं है, तो साथ ही साथ हम लोग ये भी बात है इसमें कि कोई इसका फिजियोलॉजिकल रोल नहीं है, ये बस हमें इरिटेट करते हैं और कोई काम नहीं है इनका। ये सिर्फ और सिर्फ हमें इरिटेट करते हैं और इसका कोई भी फिजियोलॉजिकल रोल नहीं है बॉडी में, तो हम लोग चाहेंगे कि इसको बंद करें। तो इसीलिए हम लोग इसमें जो ड्रग्स पढ़ेंगे वो है एंटीटूसिव्स। एंटीटूसिव्स का जो मोड ऑफ एक्शन है वो है, ये सीएनएस में एक्ट करता है और कफ सेंटर को जा कर के उसमें थ्रेशोल्ड वैल्यू को इंक्रीज़ कर देगा। तो ये है उसका मैकेनिज्म, मोड ऑफ एक्शन। कफ दो तरह के थे, ड्राई कफ, प्रोडक्टिव कफ। ड्राई कफ में कोई भी सिक्रीशंस या म्यूकस नहीं था, कोई फिजियोलॉजिकल रोल नहीं है उसका, बस वो इरिटेट करते हैं, इसलिए हम इसको बंद करना चाहेंगे। वी डोंट वांट ड्राई कफ, तो इसके लिए हम लोग एंटीटूसिव्स देंगे। उसका मोड ऑफ एक्शन है सीएनएस में जाकर के कफ सेंटर पे सप्रेस करेगा और उसकी थ्रेशोल्ड वैल्यू को बढ़ाता है। ठीक है, इसके कुछ एग्जाम्पल्स पढ़ते हैं एंटीटूसिव्स के। तो एंटीटूसिव्स के एग्जाम्पल्स हैं कोडीन, फिर है फॉल्कोडीन, फॉल्कोडीन, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन, नॉस्कैपिन को हम लोग नैरकोटीन भी बोलते हैं, इथाइल मॉर्फिन, and at last chlorpheniramine। तो ये थे हमारे एंटीटूसिव्स ड्रग्स जो कि कफ सेंटर को सप्रेस करते हैं थ्रेशोल्ड वैल्यू को बढ़ा करके। अब हम लोग चलते हैं प्रोडक्टिव कफ की तरफ। तो प्रोडक्टिव कफ जो थे म्यूकस प्रोड्यूस करते थे और इसी म्यूकस में बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे, जैसे कि बैक्टीरिया, वायरस और भी बहुत सारे जर्म्स हैं इसमें। तो ये प्रोडक्टिव कफ के थ्रू ये म्यूकस बॉडी के बाहर निकल जाता है, जिसमें कि बैक्टीरिया, वायरस, जर्म्स प्रेजेंट हैं। ठीक है, तो अगर हम लोग इस खांसी को रोक देंगे तो ये म्यूकस अलॉन्ग विद द माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे बॉडी के एयर पैसेज में जाके ट्रैप हो जाएगा और उसको ब्लॉक भी कर सकता है। फिर बहुत सारे रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स भी हो सकते हैं, जैसे कि अटैलेक्टेसिस और भी बहुत सारे ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स। तो हम लोग कभी भी नहीं चाहेंगे कि ये बंद हो। सो इट इज़ नेवर स्टॉप्ड।
तो प्रोडक्टिव कफ को हमें कभी भी बंद नहीं करना है। ये खुद ब खुद अपने जिस भी डिज़ीज़ के वजह से हो रहा है, जिस भी डिज़ीज़ का ये सिम्टम है, उस डिज़ीज़ पर टारगेट करेंगे और ये सिम्टम खुद ब खुद रिलीफ हो जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको ट्रीट करते हैं कुछ ऐसी दवाई दे करके जो कि म्यूकस के एक्सपेल्शन में हेल्प करेगा। तो उस दवाई को कहते हैं म्यूकोकाइनेटिक्स या फिर एक्सपेक्टोरेंट्स। म्यूकोकाइनेटिक्स या एक्सपेक्टोरेंट्स, ये भी फिर फर्दर दो तरीके होते हैं, ब्रोंकियल सिक्रीशन इन्हांसर, ये क्या करते हैं, इसका मोड ऑफ एक्शन है कि ये ब्रोंकस में जो वाटरी सिक्रीशंस है उसको इंक्रीज़ कर देते हैं। तो रेस्पिरेटरी पैसेज में ब्रोंकस की सिक्रीशन इंक्रीज़ हो जाएगी, तो ये कुछ एक्सपल्शन में, म्यूकस के एक्सपल्शन में हेल्प करेगा, कुछ वाटरी हो जाएगा म्यूकस, तो ईज़िली एक्सपेल्ड कर पाएंगे, वाटरी सिक्रीशंस भी इंक्रीज़ हो जाता है। तो फिर इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, गुआफेनेसिन, पोटेशियम आयोडाइड, सोडियम या फिर पोटेशियम सिट्रेट, फिर है अमोनियम क्लोराइड। फिर उसके बाद इसका जो दूसरा कैटेगरी है म्यूकोलिटिक्स, इसका नाम है म्यूकोलिटिक्स। म्यूको नाम से पता चल रहा है म्यूकस, लिटिक्स का मतलब है ब्रेक डाउन, तो म्यूकस को ब्रेक डाउन, म्यूकस को जो तोड़ देगा तो ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा, वाटरी हो जाएगा, उसके एक्सपेल्शन में हेल्प होगा। सो इट हेल्प्स इन ईजी एक्सपल्शन ऑफ द म्यूकस। तो इसके एग्जाम्पल्स आते हैं एम्ब्रोक्सोल, इसके एग्जाम्पल्स हैं एम्ब्रोक्सोल, ब्रोमहेक्सिन, डॉर्नेज अल्फ़ा, नाम से पता चल रहा है एज है, मतलब कोई एक एंजाइम है जो कि तोड़ रहा है म्यूकस को। फिर है लास्ट में एसिटाइल सिस्टीन। तो ये सारे हो गए म्यूकोलिटिक्स, ठीक है। म्यूकोकाइनेटिक्स, एक्सपेक्टोरेंट्स के दो तरह हैं, ब्रोंकियल सिक्रीशन इन्हांसर और म्यूकोलिटिक्स। ब्रोंकियल सिक्रीशन इन्हांसर जो है ब्रोंकियल के सिक्रीशंस को बढ़ाएगा और म्यूकोलिटिक्स म्यूकस को ब्रेक करेगा। लेकिन यहाँ पे आप ध्यान से देखिए ब्रोमहेक्सिन, इसका एक इम्पॉर्टेंट बात है कि ये ब्रोमहेक्सिन जो है एम्ब्रोक्सोल का मेटाबोलाइट है। मेन दवाई ब्रोमहेक्सिन है, उसका मेटाबोलाइट है एम्ब्रोक्सोल। अब पढ़ते हैं अब कुछ अलग, दैट इज एडजुवेंट एंटीट्यूसिव्स। वैसे तो ये दवाई एस्मा में यूज़ करते हैं एडजुवेंट एंटीट्यूसिव्स, लेकिन फिर भी हम लोग कफ के साथ इसको देते हैं फॉर द सिम्टोमेटिक रिलीफ। ये वही दवाई होंगी जो ब्रोंकोडाइलेशंस में हेल्प करती हैं। एग्जाम्पल सालब्यूटामॉल, सालमेट्रॉल, terbutalin and formoterol. So these are the adjuvant antitussives which are given along with cough drugs. So that's it. Thanks for watching. और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपना सपोर्ट दिखाएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। थैंक यू।